जब किसी इंसान पर अल्लाह ताला अच्छा वक्त लाना चाहता है तो उस पर ये 5 निशानियां जाहिर करता है। नंबर 1, उसके झूठे रिश्ते छूटना और टूटना शुरू हो जाते हैं जिनको वो कभी अपना और सगा माना करता था। नंबर 2, उस पर ना रुकने वाली मुश्किलात और आजमाइश आना शुरू हो जाती है। नंबर 3, उसकी दुआओं की कबूलियत को अल्लाह ताला थोड़ा स्लो कर देता है, क्योंकि अल्लाह ताला को ऐसे बंदे का मांगना पसंद आ जाता है और अल्लाह ताला चाहता है कि ऐसा बंदा बार बार उसके दर पे आए और अपनी दुआओं का इजहार करे। नंबर 4, उस पर माली मुश्किलात आना शुरू हो जाती है। नंबर 5, उसे किसी न किसी बीमारी में मुफ्तीलत कर दिया जाता है ताकि अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श दे और उसको जन्नतुल फिरदौस में जगह आता कर